नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। मैं भी एकदम फर्स्ट क्लास हूँ। दोस्तों, हम लोग बात कर रहे थे माइनस मार्किंग के रिगार्डिंग, जो कि यूपी ट्रिपल एससी की जो टाइपिंग टेस्ट होने वाले हैं उसमें माइनस मार्किंग कैसे होगी। बहुत लोगों को डाउट है, बहुत लोग के डाउट्स क्लियर भी हुए होंगे और बहुत लोगों के डाउट्स अभी भी बने हुए हैं। मैंने लास्ट वीडियो इस पर बात करी है बनाकर। ठीक है, मेरा नाम है अंशु कुमार श्रीवास्तव और मैं 1262 में चयनित हुआ हूँ। मैं अभी जो ये आज वीडियो डाल रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ इससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेंगे अपने दोस्तों के को भी, और जो आगे टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हैं उनके लिए भी। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ वो एविडेंस जिससे आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों, ये देखिए, ये है मेरा एडमिट कार्ड 1262 का। इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि कैसे टाइपिंग में टेस्ट होना है, कौन सा लिया जाएगा फ़ॉन्ट, कौन सा नहीं। इसमें आप जब 8 नंबर देखेंगे तो इसमें देखिए फ़ॉन्ट के बारे में बात की गई है कि जो टंकन परीक्षा यानी कि जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो मंगल फ़ॉन्ट पे लिया जाएगा अथवा कुर्तीदेव 010 फ़ॉन्ट पर ही देना होगा। इंग्लिश के लिए तो आप सभी जानते ही हैं कि सेम रहता है। इंग्लिश की स्पीड यहाँ पे दिखी हुई है कि 30 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए और हिंदी की जो स्पीड होगी वो 25 शब्द प्रति मिनट होगी। ठीक है, इसके बाद आइए हम बात कर लेते हैं ये तो मतलब नंबर 12 को आप देखेंगे तो इसमें देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि आप जब टाइपिंग करेंगे तो बैक स्पेस की का प्रयोग कैसे कर सकते हैं। तो इसमें लिखा हुआ है कि प्रयोग केवल वर्तमान शब्द एवं उससे पहले एक शब्द को संशोधित करने हेतु प्रयुक्त किया जा सकता है। तो अब जैसे मैंने लिखा है कि मेक इन इंडिया, मेक इन इंडिया लिखना है मुझे। ठीक है, मेक इन इंडिया लिखने के बाद मान लीजिए मैंने मेक की स्पेलिंग में MEKE लिख दिया, मेक, उसके बाद स्पेस किया, उसके बाद इन लिखा हुआ है। अभी मैंने स्पेस नहीं दबाया है तो मैं इसको यहाँ से इसको भी रिमूव कर सकता हूँ, यानी कि मैं इसको भी हटा सकता हूँ और स्पेस हट जाएगा। उसके बाद मैं इस शब्द को हटा सकता हूँ और उसके बाद फिर मैं इसको सही कर सकता हूँ, यानी कि फिर से मैं इसको लिख सकता हूँ मेक स्पेस इन स्पेस इंडिया। ठीक है, तो आपको ये क्लियर हो गया होगा कि दो शब्द को कैसे यूज करना है, बैक स्पेस को दो शब्दों के बीच में। ठीक है, इसके बाद हम बात कर लेंगे कि अशुद्धियों के बारे में, जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग है कि अशुद्धियां कैसे काउंट होंगी और कैसे नहीं होंगी। तो देखिए, इसमें तो साफ साफ लिखा हुआ है, पॉइंट नंबर 13 को आप देखेंगे कि टंकण यानी कि टाइपिंग हिंदी अंग्रेजी गति की गणना के लिए 5 अशुद्धियों की छूट प्रदान की जाएगी। यदि अशुद्धियां 5 अथवा 5 से कम हैं तो कुल टंकित किए गए शब्दों पर ही टंकण गति की गणना की जाएगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही कंफ्यूजिंग पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है, जिसमें मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट कंफ्यूजन से डर जाते हैं। यानी कि अगर आपने टोटल अपनी टाइपिंग करी है और उसमें 5 और 5 से कम अशुद्धियां हैं तो दोस्तों मैं बता देना चाहता हूं कि वो अशुद्धियां भी काउंट होंगी। यस, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि कुल टंकित किए गए शब्दों पर ही टंकण गति की गणना की जाएगी। लेकिन यदि अशुद्धियां 5 से ज्यादा हैं, इस पॉइंट पर फोकस करिएगा, तो उस स्थिति में प्रथम 5 अशुद्धियों की छूट प्रदान करने के उपरांत प्रति अशुद्धियां 5 शुद्ध शब्द की दर से दंड स्वरूप शब्द काट लिए जाएंगे तथा शेष बचे शुद्ध शब्दों छूट प्रदत्त 5 अशुद्धियों को सम्मिलित करते हुए के अनुसार टंकण गति की गणना की जाएगी। यानी कि आपने जो 5 शुरू में जो 5 गलतियां करी हैं, इसके मार्क्स आपको मिलेंगे। ये बहुत ही कंफ्यूजिंग और फैक्ट पॉइंट था जो लोगों को कंफ्यूज कर रहा था। जब हम लोग टाइपिंग देने गए थे हम लोग भी इसी में कंफ्यूज हो गए थे कि 5 अशुद्धियां ली जाएंगी कि नहीं ली जाएंगी। तो ये 5 अशुद्धियों को सम्मिलित करते हुए, यानी कि शुरू की जो 5 गलतियां हैं वो आपकी काउंट होंगी के अनुसार टंकण गति की गणना की जाएगी। ठीक है, यानी कि अगर 5 के बाद आपने अगर मान लीजिए 6th गलती कर दी तो 6th गलती के लिए आपको वो गलती मल्टीप्लाइड बाई 5, यानी कि 5 शब्द आपके काट दिए जाएंगे। और शब्द की काउंटिंग कैसे होती है यूपी ट्रिपल एससी में, तो 5 की स्ट्रोक्स,
5 की स्ट्रोक्स पर शब्द, ठीक, यानी कि 5 मल्टीप्लाइड बाई 5, यानी कि आपके टोटल 25 की स्ट्रोक्स कम हो जाएंगे 6 गलती करते ही। तो ये बहुत ध्यान रखिएगा। आगे के वीडियो में मैं इसके नीचे के पार्ट पे भी वीडियो बना दूंगा। अभी के लिए मुझे उम्मीद है कि आपको ये क्लियर हो गया होगा कि कैसे माइनस मार्किंग की जाती है और कैसे हम इसका यूज करेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और आपके कंफ्यूजन को दूर हो जाएगा। यानी कि आप अगर 5 गलतियां करते हैं मिनिमम, किसी भी, चाहे इंग्लिश में और चाहे हिंदी में, अगर आप 5 गलतियां तक करते हैं तो वो गलतियां आपके काउंट होंगी इन द सेंस ये नहीं कि आपके उससे 0 या माइनस मार्किंग आपको हो जाएगी, वो आपकी स्पीड में वर्ड्स काउंट होंगे। ये साफ साफ लिखा हुआ है, एडमिट कार्ड में मैंने आपको सबूत दिखाया है। लेकिन अगर आपने 5 से ज्यादा गलतियां कर दी, मान लीजिए आपने 6 गलतियां कर दी या 7 गलतियां कर दी, मान लीजिए आपने 7 गलतियां कर दी, तो 5 गलतियों के तो आपको काउंट होगा, मतलब आपको टाइपिंग में वो शब्द काउंट होंगे, यानी कि 25 की स्ट्रोक। लेकिन जैसे ही आप छठी गलती कर देंगे तो उस एक गलती के लिए आपके 5 शब्द, शुद्ध शब्द काटे जाएंगे, यानी कि 5 मल्टीप्लाइड बाई 5 यानी कि 25 की स्ट्रोक्स। तो अगर आपने 7 गलतियां करी हैं तो आपके 50 की स्ट्रोक्स कम हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगा, आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। इसी के साथ मैं आपसे अब अनुमति चाहता हूं, इस मार्ग पे चलते जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, परीक्षा मार्ग चैनल का नाम है। ऐसे ही आगे और वीडियोस लाता रहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि अब जिन लोग की टाइपिंग स्पीड आ गई होगी वो एग्ज़ाम को बिना किसी टेंशन के क्लियर कर लेंगे। टाइपिंग पास हो जाइए, कट ऑफ के चक्कर में बहुत ज़्यादा मत पड़िए। भगवान सबका ही साथ देंगे उम्मीद करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए भाई और आगे फॉरवर्ड करिए, रीच नहीं बढ़ रही है। बताइए कब से इतना ही 63 सब्सक्राइबर्स पे अटके हुए हैं हम लोग। उम्मीद करता हूँ आगे भी पसंद करेंगे आप वीडियो को। धन्यवाद। जय हिंद।